आज दोस्तों मिनी जू में कुछ ऐसा हुआ, मेरे होश उड़ गए। आज जब मैं अपने मिनी जू में पहुंचा तो मैंने देखा कि नमकीन की बच्ची मेरा कट्टा फाड़ रही है। दोस्तों आज आप लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। आज जैसे ही मैं अपने बजीज के पास पहुंचा तो मैंने देखा कि इनकी मटकी में से कुछ आवाज आ रही है। जैसे ही मैंने मटकी को खोलकर देखा मेरे तो होश उड़ गए। उधर 2 अंडे टूटे हुए पड़े। मेरे ख्याल से ये बच्चे इसी अंडे में से बाहर आए होंगे, पर मुझे फिर पता चलता है कि ये आवाज यहाँ से नहीं आ रही, ये आवाज तो कहीं और से भी आ रही है। दोस्तों लंबू फिर स्नो की मटकी में ताका झाकी कर रहा है। स्नो कह रहा है कि फिर जब मैं केज के अंदर झांक कर देख रहा था तो मुझे पता चला कि ये आवाज यहाँ कहीं से आ रही है। दोस्तों आज एक लॉन्ग वीडियो आने वाली है जिसमें मैं बजीज की